Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to another round of Let's Jaliawala. Leadership, enterprise, technology. I get you to meet some of the most fascinating people I come across in this country, being a speaker, being a trainer, and a social entrepreneur. I'm very, very happy to present somebody who carries a big protocol and yet no protocol. He has a big portfolio and yet he is so speaking from his heart and mind, the little that I've heard from him. His name is Taimur Jhagra. You might have seen him on TV, read about him. He's the current provincial minister of Khyber, Pakhtunkhwa for finance, important subject. He has been in office since August 2018. He's the grandson of late Ghulam Ishaq Khan Saab, who was the 7th president of Pakistan. He's also the son of retired Federal Secretary Salim Khan Jhagra Saab. He used to work at McKinsey and Company before he began his political career. I'm very keen to find out from McKinsey to KPK, what has it been like for him? So we'll have a chat about his profile, what he does as a leader, and what his aspirations are for the Awam and for the government to come together. Thank you very much for taking out time, Taimur Saab. Thank you. What's on your mind at this point? Well, एक तो ये आपने एक term इस्तेमाल किया जो हम नहीं करते. KPK हमने बड़ी मेहनत की थी अपना सूबे को identity देने के लिए. NWFP से खैबर पख्तूनख्वा बना दिया. मेरे ख्याल में पख्तूनख्वा कहें या खैबर पख्तूनख्वा कहें इतना मुश्किल नहीं है. सूबों को अपने नाम से बुलाना चाहिए. खैबर पख्तूनख्वा. बिल्कुल ठीक है जी. बिल्कुल. आई एम ग्लैड फॉर दिस इस्ला एंड प्लीज कैरी ऑन विद दिस. सो व्हाट इज इट लाइक बीइंग बोर्न इन अ पॉलिटिकल फैमिली? पॉलिटिक्स ज्यादा मेरे वालिद साहब के साइड पे थी. माय मैटरनल ग्रैंडफादर गुलाम इसहाक खान, जो मेरी पहली मेमोरीज हैं उनके साथ, वो तो उस वक्त आई थिंक वो सेनेट चेयरमैन हुआ करते थे. तो उन्होंने भी गवर्नमेंट सर्विस से एक ट्रांजिशन की टू मोर पॉलिटिकल रोल्स. मेरे चचा जो थे इफ्तिखार झगड़ा साहब, वो पॉलिटिशियन थे, 3 बार प्रोविंशियल मिनिस्टर भी रहे पख्तूनख्वा में. और जैसे आपने कहा, मेरे वालिद साहब प्रोविंशियल सेक्रेटरी फिर फेडरल सेक्रेटरी रहे. तो आई'd से कि पॉलिटिकल फैमिली सिर्फ नहीं, एक फैमिली जो कि पब्लिक सर्विस में थ्रू आउट इन्वॉल्व थी. मेरे दादा भी जो थे वो पाकिस्तान मूवमेंट में, ही वाज वन ऑफ द 2 or 3 लीडर्स हु ब्रोक फ्रॉम द कांग्रेस और कायद आज़म के साथ पख्तूनख्वा में उन्होंने पाकिस्तान मूवमेंट लीड की. तो आई थिंक एक अगर ये गलत तरफ को जाए तो बंदे को एक सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट होती है. Yes. अगर ये सही तरफ को जाए तो आपको एक जज्बा मिलता है कंट्रीब्यूट करने का. मेरे वालदैन जो थे, एंड आई'ड से नॉट जस्ट माय फादर बट माय मदर, उन्होंने हमारी अपब्रिंगिंग ऐसे की कि वो सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट तो आ ही नहीं सकती थी. तो उसकी वजह से हम सबको, मेरे 2 भाई हैं, एक छोटी बहन है, हम सबको अपना रास्ता खुद से ढूंढना पड़ा. से कि एक्सपोजर ज़रूर थी, अपने बड़ों की अचीवमेंट्स पे फ़ख्र भी महसूस होता था, लेकिन पॉलिटिक्स में आने का फ़ैसला सडन भी था, अनएक्सपेक्टेड भी था. अगर आप मेरे से खुद पूछते 1 month बिफोर आई मेड द डिसीजन, तो मुझे नहीं पता था. इट वॉज ट्रिगर्ड बाय द फैक्ट कि मेरे चचा की डेथ हो गई थी और हमारे हलके में कह दें या पेशावर के उस एरिया में जहाँ से हम सियासत करते थे, दैट्स रूरल पेशावर टूवर्ड्स नौशहरा, तो वहाँ 80-90 साल जो है सियासत की थी. इन अ वे एक ऑब्लिगेशन फील हुई कि जो बड़ों ने काम किया था और या जो पाथ उन्होंने लिया था कि वो continue karna zaruri tha. What is it that you see there that you would like to make happen for your village and for Pakistan? That's number one. And number two, when you were working at McKinsey, it was an organized system, one of the best there, global consulting,
and from that portfolio to your current portfolio. Help me understand the similarities and the differences. Pata hai, simply jo aap keh rahe hain ke wahan pe bahir kya dekha hai jo yahan pe nahi ho sakta. I think bahir yahi dekha hai ke Pakistan ki itni potential hai chote chote cheezon ke saath. But we have to believe. We have to believe ke we can actually make that change, that Pakistan can be changed, it can go forward. Take a small example. In Peshawar, or even Karachi, or Lahore, look at the traffic system. Why do we say that this is better? I have been 10 years in Dubai, where there will be about 80% or 60% driver Pakistani. Absolutely. Right? Those 60% jo driver Pakistani, they will be 80% driver Pashtun. Honge. वहाँ पे एक कानून नहीं तोड़ते तो हम क्यों वापस आके यहाँ पे सीट बेल्ट बांधना भी जो है वो भूल जाते हैं रेड लाइट्स की पाबंदी करना भी भूल जाते हैं यहाँ पे कुछ क्यों हो जाता वो है नहीं वापस आके राइट कुछ हो जाता है कुछ क्यों हो जाता है दैट्स माय पॉइंट तो ऐसे आप छोटी चीजें ले ले जो जो चीजें यहाँ पे डिसअपॉइंट करती है कि लेट्स से पिशावर के रूरल एरियाज देख लें हमसे जो लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि बिजली का निज़ाम ठीक नहीं है बिजली का निज़ाम इसलिए ठीक नहीं है कि शायद कुछ रूरल एरियाज में लोगों ने कुंडे लगाए हुए हैं राइट क्यों ये सिस्टम वो एक्शन नहीं लेता कि वो उनको ये समझाए और इसको ठीक करे कि कुंडे भी हट जाए लेकिन लोगों को 24/7 बिजली भी मिले अगर ये एक हफ्ते या एक साल की भी बात होती तो मैं कहता ठीक है लेकिन जहाँ पे 20 साल पहले ये प्रॉब्लम था वहाँ पे आज भी ये प्रॉब्लम है तो दैट मीन्स के जो यहाँ पे इनर्शिया है छोटी चीज़ों के साथ उसकी कीमत हम बहुत बड़ी अदा करते हैं अगर आप इस पर रिफ्लेक्ट कर लें कि वो एक हफ्ता एक साल होते हुए 20-25-30 साल हो जाते हैं राइट और 20-30 साल में मुल्क कहाँ से कहाँ चले जाते हैं वियतनाम की एग्जांपल ले लें मिड 70s तक वहाँ पे द यूएस बॉम्बार्डेड वियतनाम कुछ भी नहीं था आज वियतनाम का जीडीपी पर कैपिटा इज ट्वाइस दैट ऑफ पाकिस्तान बांग्लादेश की मिसाल ले लें जो उनके हालात देख लें जब वो एक अलहदा मुल्क बना और आज उनका जीडीपी पाकिस्तान के साथ कैच अप कर गया है आई थिंक जो मेजर रिफ्लेक्शन है वो यही है कि वी जस्ट नीड टू बिलीव एंड सेट आर टारगेट्स एंड एम्बिशंस टू द नेक्स्ट लेवल एंड वी नीड टू शो द लीडरशिप हमने वो लीडरशिप दिखानी है अवाम को भी बता के एडमिनिस्ट्रेशन को भी बता के कि ये हमारा टारगेट है ये हमने अचीव करना एंड आई प्रॉमिस यू कि 10 साल में पाकिस्तान विल बी इन अ कंप्लीटली डिफरेंट प्लेस अच्छा दिस वन वर्ड दैट कीप्स कमिंग अप ओवर एंड ओवर तैमूर साहब इज सिस्टम नाउ आई एम अ कॉमन मैन हेल्प मी अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस सिस्टम आई अंडरस्टैंड एक ट्रैफिक के कवानीन फॉलो नहीं होते कानून मौजूद है उसकी इम्प्लीमेंटेशन है वो सालों साल नहीं होती हमारी मतलब 25 साल मैं 86 में पैदा हुआ था उस वक्त की मैं अपनी ट्रेनिंग में सुनाता हूँ खबर थी कि पाकिस्तान से बिजली का बहरान ख़त्म हो जाएगा 1986 से फिर मैं सोचता हूँ कि 86 से लेकर 2019 तक जितनी मरतबा इस पर मैंने बात सुनी है की है इट्स बिन पॉइंटलेस बिकॉज द सिस्टम स्टिल स्टैंड्स वेयर इट वॉज सो वॉट इज़ दिस सिस्टम यू आर एट द हेल्म ऑफ इट यू लीड अ वेरी की पोर्टफोलियो ये क्या है जो कि जिसका इनर्शिया है जिसकी रेजिस्टेंस है सिस्टम एक एक्सक्यूज भी है और सिस्टम वो सिस्टम ऑफ गवर्नेंस भी है जो इसको आगे जाने नहीं देता और जो किसी तरीके से हमने वो इनर्शिया तोड़ना है एक्सक्यूज़ क्यों है एक्सक्यूज इसलिए क्योंकि सिस्टम एक्चुअली बनते लोगों से पीपल एक्चुअली मेक चेंज और इट्स एक्चुअली बिकम एन एक्सक्यूज जो भी चीज़ आप ले लें राइट जी सिस्टम ख़राब है सिस्टम ठीक करना है सिस्टम खुद ब खुद से ठीक नहीं होगा हमने एक एक चीज़ लेनी होगी और उसको ठीक करना होगा आपको एक दो मिसालें देता हूँ पहली बार जब मैं गवर्नमेंट में आया
तो वो पहले दिन मेरे सामने उन्होंने दो तीन वो फाइलें रखी. फाइल का एक ख़ास एक उसका वो भी होता है, गत्ते का एक वो होता है, गत्ते पे कागज़ होता है, उससे सरकार की खुशबू भी आ रही होती है, सरकार से खुशबू आती है, वो नाड़े से बांधा हुआ होता है. एंड आई जस्ट वाज थिंकिंग कि मेरे घर में पेशावर में 1995 में इंटरनेट था, 2019 हो गया है, 24 साल में जिस तरीक दुनिया जो है कम्युनिकेशन के लिए, दुनिया का हर एक मुल्क जो है इस फाइल से इंटरनेट पे चला गया होगा, है जो हम McKinsey में भी करते थे, कोई भी अदारा करता है. यहाँ पे आज भी वो फाइल है. क्यों? क्योंकि हर कोई कहता है जी ये सिस्टम हमारा यूनिक है, ये तब्दील नहीं हो सकता. आई डोंट बिलीव इट. लेकिन जैसे यहाँ पे ये एक चीज़ है, देर आर हंड्रेड्स ऑफ थिंग्स. तो जवाब इसका क्या है? व्हाट्स द आंसर? द आंसर इज कि हम इसमें एक एक चीज को लें एंड वी एक्चुअली फिक्स दैट. द थिंग्स दैट वी हैव डन पख्तूनख्वा में जो हमने किए, दैट एक्चुअली शो दैट दिस चेंज इज पॉसिबल. पहली मीटिंग रेवेन्यू अथॉरिटी के साथ हुई थी. पख्तूनख्वा में कोई भी टैक्स जो है वो नहीं देता था, एक कल्चर ही नहीं है. ओवर द लास्ट सिक्स मंथ्स, क्योंकि पर्सनली हैंड्स ऑन डिटेल में काम करके रेवेन्यू अथॉरिटी को वो बैकिंग देके और उनके साथ एक्चुअली प्रॉब्लम्स पे काम करके, जो रेवेन्यू अथॉरिटी की अर्निंग होती थी वो पिछले 16 महीने हर महीने वर्सेस द प्रीवियस ईयर 50% या उससे ज़्यादा इंक्रीज हुई है. क्यों हुई है? बिकॉज हमने वो सिस्टम का एक्सक्यूज़ नहीं इस्तेमाल किया कि जी कोई टैक्स नहीं देता. वी डिफाइंड ये हमने रेवेन्यू कलेक्शन भी इंक्रीज करनी है, करप्शन का मेट्रिक भी एक रखना है कि कोई उसको गलत इस्तेमाल ना करे, और तीसरा पब्लिक सर्विस डिलीवरी को भी देखना है कि लोगों से रेवेन्यू कलेक्टर्स का बर्ताव ठीक हो. एंड लार्जली दैट थिंग हैज बीन अ रोरिंग सक्सेस. दीज काइंड ऑफ थिंग्स क्रिएट बिलीफ. लेकिन जब 10 या 5 के बजाय 200 जगह पे ऐसे प्रॉब्लम्स होंगे, तो मेरे ख्याल में वो सिस्टम तभी तब्दील होगा जब जो चेंज एजेंट्स हैं, जो लोग एक्चुअली उनके पास ये करेज भी है और थोड़ी सी उन्होंने दुनिया भी देखी है, वो ये डिफाइन करेंगे कि अच्छा अभी इस चीज़ को चेंज करना है. चेंज करने के लिए लीडरशिप भी मैंने दिखानी है, लेकिन डिटेल में भी मैंने जाना है, बिकॉज जो लोग उस पर काम कर रहे हैं दे कांट हैव द बिलीफ, बिकॉज उन्होंने जैसे आपने कहा 1986 से 1990 से देखा है कि सिस्टम एक तरीके से चल रहा है. इसकी वजह से थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा, राइट? और वो टाइम जो है वो टाइम लोगों को इम्पेशेंट भी बनाएगा. और ये हमारा काम है कि हम समहाउ लोगों को ये समझाएं कि कुछ चीज़ों का रिज़ल्ट एक साल में मिलेगा, कुछ चीज़ों का रिज़ल्ट दो साल में मिलेगा, कुछ चीज़ों का रिज़ल्ट पाँच साल में मिलेगा. एंड आई थिंक जो इमरान खान की हुकूमत की सबसे बड़ी आई थिंक प्लस पॉइंट है वो यही है कि मेरे ख्याल में जो इमरान खान का विज़न है, दैट विज़न अलाउज यू टू डू मोर. द मोस्ट डिफ़िकल्ट थिंग, जो सबसे मुश्किल चीज़ें जो मैंने उनसे पूछा है, ही इज़ नेवर सेड नहीं ये ना करें. He said, go ahead, I'm behind you. Now it's up to us. Wow. Politicians या leaders जो अवाम से बात करते हैं वो magic pill की करते हैं. Magic pill meaning के आप सिर्फ हमें आने दें, हम magically सब कुछ जो है वो ठीक कर देंगे. ऐसे नहीं होता. दुनिया का एक असूल है कि the harder you work, the luckier you get, the better results you will get. जितना आप काम करते हैं, जितनी मेहनत करते हैं, उतने बेहतर आपको रिजल्ट मिलेंगे. बट उसमें टाइम लगेगा. आप स्पोर्ट्समैन बनना चाहते हैं, आप जो है कंपनी बनाना चाहते हैं, शॉर्टकट्स जिसके लिए जो हम टिपिकली एक्सपेक्ट करते हैं और हमारे कल्चर में एम्बेड हो गया, जो पॉलिटिशियंस भी अवाम को बताते हैं, शॉर्टकट से बात नहीं बनेगी. आई पर्सनली ट्राई कि वो शॉर्टकट्स के बजाय जो वोटर्स हैं, जो अवाम है, उनके साथ मुश्किल बात भी करनी हो तो वो की जाए. यू टॉक्ड अबाउट वर्किंग हार्ड एंड दैट्स द ओनली वे टू गेट देयर.
अब ये मैजिक बिल भी तो आपके भी बहुत सारे साथी हैं जिन्होंने बहुत तकरीरों में आज तक टेलीविज़न पे बैठ के मैजिक बिलें हमें दी, तो अवाम जब ट्रस्ट नहीं करती तो अवाम ने वही तकरीर बाद में दोबारा कोट करनी होती है. सो हाउ डू यू एक्सपेक्ट द अवाम टू ट्रस्ट यू इफ़ द देखिए जहाँ पे कोई भी इंस्टीट्यूशन परफेक्ट नहीं है तो वहाँ पे हमारी पार्टी कैसे परफेक्ट हो सकती है. एक ज़माना था, वी ग्रू अप इन दैट, ये चीज़ें हमेशा होती रही हैं. पॉलिटिकल पार्टीज आर लार्ज थिंग्स. मेरे से भी कोई गलत बातें होती होंगी, मेरा पर्सपेक्टिव है, इंसान होता है. फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ आर डायनामिक एंटिटीज़, वहाँ पे लोगों के मुख्तलिफ व्यूज़ होते हैं. लेकिन जब माशरे में डाइवर्सिटी है, राइट, और जब माशरे में परफेक्शन नहीं है, जब इंसान परफेक्ट है ही नहीं, तो ये आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इमरान खान की टीम में हर बंदा जो है वो एक ही लाइन पे, एक ही जो है रिदम पे जो है वो आई थिंक एक्सपेक्टेशन तो नहीं है. नहीं, लेकिन उनकी तरफ से प्रीटेंस बहुत मर्तबा यही आता है, होती है. लेकिन एक जो मेरा पॉइंट है वो ये है कि आप जनरल सेंस ऑफ डायरेक्शन को देखें. फिलहाल शोर ज़्यादा क्यों होता है? शोर इसलिए कि वी हैव पास थ्रू अ डिफिकल्ट टाइम, वी हैव पास थ्रू अ फाइनेंशियल क्राइसिस. अब फाइनेंशियल क्राइसिस पहले भी हुए, लेकिन वो 2019 नहीं था. जब मुशर्रफ ने गवर्नमेंट इनहेरिट की तो आई थिंक के फॉरेन रिजर्व्स $250 मिलियन के थे, राइट. एक तो पता नहीं क्यों जब नवाज शरीफ साहब गवर्नमेंट छोड़ते हैं तो ये फॉरेन रिजर्व्स जो है ये बिल्कुल जो है वो ख़त्म हो जाते. लेकिन उस वक्त में क्या होता था, एक पीटीवी था, 9 बजे खबरनामे में एक खातून कहती थी सब कुछ ठीक है, प्रेसिडेंट इनसे मिले, चीफ एग्जीक्यूटिव इनसे मिले, ये हो गया, नो वन वुड नो. तो आज के दौर में 5 चैनल हैं, आप जिस नहीं, आज आप के दौर में मानने वाले हैं, आप उसका चैनल लगाएं तो आपको ये आज के दौर में सिर्फ 5 चैनल नहीं है. 50% ऑफ द पॉपुलेशन इज ऑन सोशल मीडिया एंड दैट हैज़ अ पॉजिटिव एंड अ नेगेटिव इफेक्ट. मुझे जो अपने हलके में पेशावर में पख्तूनख्वा में ज़्यादातर इश्यूज का पता चलता है वो डायरेक्टली अपने फ़ोन पे पता चलता है, राइट. एक एक चीज़ एम्पलीफाई होती है जो पहले कभी होती नहीं थी. इन दैट कॉन्टेक्स्ट द करेज दैट वी नीड टू हैव टू कंटिन्यू डाउन द राइट पाथ, द रिजॉल्व एंड द परसिवेरेंस दैट वी नीड टू हैव, जो स्टबननेस हमें होनी चाहिए, इज अ लॉट मोर. बहुत बहुत श्रिल क्रिटिसिज्म जहाँ पे हमारी एक एक गलती एम्पलीफाई होती है, दिस इज अ फंक्शन ऑफ आर टाइम्स. आप और ये सिर्फ यहाँ पे नहीं है, आजकल के ज़माने में आप अमरीका को भी देख लें, आप यूके को भी देख लें, दिस इज एग्जैक्टली द सॉर्ट ऑफ क्रिटिसिज्म जो कि वहाँ पे भी होती है. हमें अपनी जनरल सेंस ऑफ डायरेक्शन जो है वो सही सिम्त में रखनी है. बाकी जो है हर मिस्टेक को yes. हर मिस्टेक को ना इमरान खान कंट्रोल कर सकते हैं, ना उनके नीचे का लेयर कंट्रोल कर सकता है. वी हैव टू ट्राई टू डू टू थिंग्स, गेट मोर राइट देन रॉन्ग, ज़्यादा सही बनिस्बत जो गलत, और टू जो हम मिस्टेक्स करते हैं, और मिस्टेक्स हम करते हैं, उनसे सीख के मिस्टेक्स थोड़े कम करें. लेकिन आई गो बैक टू द फैक्ट, अनलाइक प्रीवियस लीडर्स या अनलाइक इवन द ऑपोजिशन, इमरान खान का सिस्टम में कोई पर्सनल स्टेक नहीं है. और अगर पर्सनल स्टेक नहीं है तो इमरान खान की गवर्नमेंट का पोटेंशियल ज़्यादा है. और अगर पोटेंशियल ज़्यादा है, या भी हम पे जो उनके टीम का हिस्सा है, टू ट्राई एंड यूज दैट पोटेंशियल टू टेक अस फर्दर. या इट्स ट्रू. आपको डर लगता है? अगर अब वैसे तो इंसानों को लगता है, मैं कह रहा हूँ एज अ पब्लिक फिगर द मैंडेट दैट यू हैव. नहीं, मैं अपने रोल के लिहाज से बात करता हूँ. आई थिंक द वे दैट आई वुड से दिस इज के अगर आप एक पोजीशन को चाहना चाहें, राइट, अगर मैं ये समझूं कि मैं अभी फाइनेंस मिनिस्टर हूं, मुझे अपनी जो है पावर कंसोलिडेट करनी है, मैंने अपना जो है अपनी पोजीशन रखनी है,
फिर आई विल स्टार्ट, फिर जो मैं करने लगूँगा वो मैं वो करने लगूँगा जो मेरे ख्याल में उन लोगों को खुश करेगी जो कि मुझे पोजीशन में रखेंगे. इफ़ आई अडॉप्ट दैट माइंडसेट, अगर मैं वैसे सोचने लगूँ तो आई थिंक कि जो मेरे ख्याल में मेरे में पोटेंशियल है टू ट्राई एंड बी अ सर्वेंट ऑफ दिस कंट्री एंड ट्राई एंड गेट इट टू गो फर्दर, वो पोटेंशियल ख़त्म हो जाएगा. आई कैन ओनली डू द राइट थिंग, मैं सही चीज़ तभी कर सकूँगा अगर मुझे डर लगता भी हो कि मैं उसको डिलिब्रेटली जहन से निकालूँ. इंसान होता है, इंसान की फीलिंग्स होती है. आई हैव टू बी एबल टू डू द वॉट आई बिलीव इज़ द राइट थिंग. मैंने चीफ मिनिस्टर को, प्राइम मिनिस्टर को, जो भी हो, मैंने उनको वही एडवाइस देनी है जो मेरे ख्याल में सही है. मैं वो तभी दे सकूँगा इफ़ आई एम नॉट लुकिंग फॉर द फैक्ट कि मैं उनकी खुशामद करके जो है अपनी पोजीशन बरकरार रखूँगा. फॉर दैट यू हैव टू बी एबल टू प्रिपेयर टू से, अंग्रेजी में कहते हैं यू हैव टू बी एबल टू से ट्रूथ टू पावर, राइट. ताकतवर को सच्चाई कहना जो है, सच्ची बात कहना ज़रूरी है. एंड आई बिलीव दैट टू बी एबल टू से ट्रूथ टू पावर, ये करने के लिए आपको डर निकालना पड़ता है दिल से. आई ट्राई एंड डू दैट एवरी डे. इट्स वंडरफुल. There was a commitment, an act which said 30% of the provincial department budget would be set aside and distributed amongst the three tiers, local government ke jisme district councils hain, tehsil municipal administrations and village neighborhood councils hain. The reports say that that fund was not completely utilized. You the finance, you looking after the finance portfolio. Awam ko zarurat hai halon ki, aur hukumat se budget exhaust nahi ho raha. Un councils जो कि अवाम की खिदमत के लिए मौजूद है, हाउ डू यू सी द सिस्टम एंड वेयर इज़ इट कोलैप्सिंग? मैं अक्सर सिस्टम कोलैप्स नहीं कर रहा. पाकिस्तान के सिस्टम में अगर इनर्शिया है, उसका फ़ायदा ये है कि अगर वो उसकी इस्लाह भी नहीं होती तो दैट मीन्स कि वो कोलैप्स भी नहीं कर सकता, बिकॉज वो लोग जो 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 एडमिनिस्ट्रेटिव एस्टैब्लिशमेंट है, वो उनको जगह पे ही जो है वो उनकी जो है खसूसियत है. But one thing that I say is, and one message to the youth is, ke, and not just in terms of politics, but in terms of life, that we should not just look at the glass as half empty. The same glass is half full as well. आपको पता है कि पाकिस्तान के चारों सूबों में सबसे ज़्यादा local governments को fund कौन सा सूबा devolve करता है? It is KPK. It is Pakhtunkhwa, right? और आपको पता है कितना, मैं पिछले पाँच साल की अगर कंपैरिजन लूँ, सिंध को तो एक साइड पे ही छोड़ें, जितना पूरे पंजाब में लोकल गवर्नमेंट्स को, रूरल लोकल गवर्नमेंट्स को जाता है एज डेवलपमेंट फंड्स, पंजाब पख्तूनख्वा से चार गुना बड़ा है. पंजाब से चार गुना ज़्यादा फंड इन एब्सोल्यूट टर्म्स. मेरे ख्याल में पंजाब को, रूरल लोकल काउंसिल्स को डेवलपमेंट के लिए कोई 3 बिलियन, पख्तूनख्वा में पिछले दो तीन साल, और मैं तो था ही नहीं, मैं तो इसका क्रेडिट ही नहीं ले सकता, मैं तो मैकिंसी के साथ दुबई में काम कर रहा था, पख्तूनख्वा में 13-14-15 बिलियन है गया, राइट. तो एक मेरी प्रेस से भी कंटिन्यूसली ये रिक्वेस्ट होती है कि आप अगर गवर्नमेंट की उन जगहों पे तनकीद करेंगे जहाँ पे तनकीद की ज़रूरत है, तो गवर्नमेंट एक्चुअली कोई इसलाह करेगी. लेकिन अगर आप सिर्फ हेडलाइंस बनाने के लिए उन जगहों पे तनकीद करेंगे वेयर द गवर्नमेंट हैज़ एक्चुअली डन अ गुड जॉब, और आई थिंक लोकल गवर्नमेंट पे तो द पिछली जो हमारी गवर्नमेंट थी हैड सच अ मेजर सक्सेस कि पहली बार पाकिस्तान की तारीख में लोकल गवर्नमेंट्स को इतना फंड गया है, पहली बार, राइट. दैट दिस इज एन अमेजिंग अचीवमेंट. तो इसी तरीके से, एज आई सेड, आई विश द प्रेस पुट मोर प्रेशर ऑन थिंग्स लाइक कि गवर्नमेंट में आप जो, फॉर एग्जांपल, हमारा बजटरी स्पेंड जो है वो 500-600 अरब का होता है, इसमें आधे से ज़्यादा पैसा जो है वो तनख्वाहों पे चला जाता है.
वो गवर्नमेंट में सिर्फ 8% हमारी लेबर फोर्स गवर्नमेंट में काम करती है। कभी किसी ने ये पूछा कि ये जो 5.5-6 लाख लोग हैं गवर्नमेंट में, राइट, पख्तूनख्वा गवर्नमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, पंजाब में 20 लाख लोग होंगे, फेडरल गवर्नमेंट में 20 लाख लोग होंगे, सिंध में 10 लाख लोग होंगे, डू दे एक्चुअली डिलीवर व्हाट दे आर पेड टू डू, राइट? दैट्स पब्लिक मनी, अवाम का पैसा है, राइट? हेडलाइन बनाने के लिए, सिंपल हेडलाइंस बनाने के लिए यार, बट इफ यू पुट द प्रेशर इन द राइट प्लेस तो वी कैन एक्चुअली यूज इट एज पोलिटिकल लीडर्स टू डू द राइट थिंग, एंड आई थिंक दैट इज इम्पॉर्टेंट। वीव डन लॉट्स ऑफ थिंग्स, हमने बहुत चीज़ें ऐसी की हैं जो खुद हमारे पे प्रेशर डालेंगी। ये जो इशू है जो आप बता रहे हैं कि बाज़ जगहों पे जो बजट होता है वो लगता नहीं है, पहली बार पख्तूनख्वा पहला सूबा होगा इंशाल्लाह विद इन द नेक्स्ट मंथ और सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट पब्लिशिंग आर एनुअल एक्सपेंडिचर रिव्यू, जो हम एक्चुअली खर्च करते हैं, यू विल पब्लिश दैट, वी विल पब्लिश दैट, तो आपके पास होगा कि बजट क्या हुआ था, खर्च क्या हुआ था। अभी तक तो ये कहीं पब्लिश भी नहीं होता, इट मेक्स इट वेरी इजी नॉट जस्ट फॉर पॉलिटिशियंस बट फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव लीडर्स एज वेल। हम सिर्फ हवाई नंबर्स पे बातें करते हैं, व्हेन वी पब्लिश दिस मेरी लोग तनकीद करेंगे, ऑब्वियसली बाज़ जगहों पे ज़्यादा स्पेंड किया होगा, बाज़ जगहों पे कम होगा, लेकिन इससे होगा क्या, वी विल इंस्टीट्यूशनलाइज अ प्रोसेस जहाँ पे द बजट एंड द स्पेंड विल बी मोर ट्रांसपेरेंट, और 1 साल 2 साल 3 साल में हम खुद ही जो है बजट और स्पेंड की इस्लाह करने लगे। आप कुछ कहना चाहेंगे, बीइंग द रूलिंग गवर्नमेंट एट दिस पॉइंट, द रूलिंग पार्टी, देयर इज अ लॉट ऑफ चैटर, देयर इज अ लॉट ऑफ सोशल मीडिया चैटर, इट्स बीन अ ईयर एंड हाफ एंड वी आर सीइंग गुड थिंग्स एंड देयर आर मोर थिंग्स एक्सपेक्टेड ऑफ कोर्स विद सिंसियर पीपल लाइक यू, बट इज देयर एनीथिंग दैट यू वुड लाइक टू से टू द ऑडियंस? नॉट एज अ गवर्नमेंट, एज अ सिटीजन ऑफ दिस कंट्री, पाकिस्तान का बहुत पोटेंशियल है, और पाकिस्तान का पोटेंशियल अभी हमारी जनरेशन के हाथ में, आपके जनरेशन में हाथ में। आई थिंक सिर्फ रोना, कंप्लेन करना, पॉइंटिंग आउट व्हाट्स रॉन्ग, इसका टाइम अभी ख़त्म हो गया। हुएवर वांट्स टू मेक अ डिफरेंस, वो गवर्नमेंट में हो, अपोजिशन में हो, पब्लिक सर्विस में हो, प्राइवेट सेक्टर में हो, वेदर ही बी इन position of political power or whether they be someone doing something, some social enterprise, or whether they be someone actually working in the private sector creating profit through which there's economic growth, right? If you care about this country, is mulk ke bare mein agar aapko koi ehsaas hai, then let's just focus on the positive, and let's actually, rather than pointing out problems, right, problems ko point out karne ke bajaye, लेट्स डिफाइन को कि उस प्रॉब्लम के हल में हम क्या रोल अदा कर सकते हैं, राइट? नंबर वन, एक्शन बेस्ड हो जाए, आप जो भी हैं, आप सरकार में हैं, आप नौकरी करते हैं, आप कारोबार चलाते हैं, अपनी जिम्मेदारी उठाएं, कंस्ट्रक्टिव एक्शन। नंबर टू, जैसे जब आप खुद किसी चीज को हासिल करते हैं, आपको मेहनत करनी पड़ती है, आपको सेटबैक्स जो है वो ऑब्जर्व करने पड़ते हैं, अगेन if you want this country to improve, then be prepared to be patient. थोड़े से सब्र का, थोड़े से जो है patience की ज़रूरत होगी. But I promise you, if we start to think in that way, collectively, for the common good, and if we start to think in terms of के मेरा अपना क्या role हो सकता है, John F. Kennedy ने नहीं कहा था, ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. 5 साल बाद, 3 साल बाद, 10 साल बाद, 20 साल बाद, this will be a completely different country. And I've spent time abroad. मैं वापस पाकिस्तान आया हूँ. बहुत से ममालिक ऐसे हैं जिनके पास वो human capital नहीं होता. We have a live economy, we have talent, but what we don't have is the critical mass for change. I think जो आप कर रहे हैं बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, in terms of trying to engage. Wonderful. Start, I'd say, what a wonderful Sunday for a person like you to have walked in, spend the time and shared your ideas with such beauty.
Thank you very much. I wish you great luck. And I'm with you when you say 3 saal baad, 5 saal baad, 10 saal baad. Inshallah, Pakistan is going to be far better than what we see right now. Thank you. Wish you great luck. Thank you very much, Taimur Sahab.